तो काकू की तरफ से अपन ने कच्चा चिवड़ा खा लिया है, अभी थोड़ा सा पेट भर गया है अपना। अभी चलते हैं डायरेक्ट मंदिर दर्शन करते हैं, उसके बाद चले जाते हैं क्योंकि बहुत टाइम हो जाएगा, फिर रात हो जाएगी। रात के बाद हमको कुछ दिखता नहीं है ना बाबा, चश्मे के बिना कुछ नहीं दिखता है अपने को, समझे क्या तुम? इसलिए अपने को लगना पड़ता है। ये इंसान को खास करके दिखाई नहीं देता, ये अंदर लौड़ा है एक नंबर। तो यहाँ पे अपन ने अपनी गाड़ी पार्क कर दी है और अभी अपन जाने वाले ऊपर।